ลองโออิชิสลิม4600हमारे कल्चर में औरत की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ सबसे पहले है। कोई हमारी औरत को गलती से भी हाथ लगा ले तो हम इसका बदला जरूर लेते हैं। मर्दों का औरत की हिफाजत का क्या है तरीका, देखो ना। मौसम बड़ा अच्छा है। अच्छा है, पर गर्मी बहुत है। एक शेख रोज किचन में जाता और चीनी के डब्बा खोल कर देखता। क्यों? डॉक्टर ने कहा था शुगर रोज चेक किया करो। वो मैंने देखा नहीं। आंखें किस लिए हैं? वो सॉरी, बस हो गया। वो सॉरी बस हो गया। ये ज्यादती है, तुमने जानबूझकर किया। हम अपनी औरत की बेइज्जती का बदला लेना जानते हैं। तो ये है, तो फिर हमारा बदला देखो। हमारी औरत पे तशद्दुद, हम बदला लेंगे। हमारे देहातों में यही है अपनी खवातीन की बेइज्जती का बदला लेने का तरीका, और बात यहाँ तक पहुँचती है। हाथ को चोट लग गई, पर तुम्हारा बदला ले लिया मैंने। ने मेरी बीवी को हाथ मारा। अरे मेरो मर्गो, अरे मेरो तो रोज किले में जाए करो बैट बॉल खेलने। अरे मेरो मोटो सो सेंकी, ओ मोबिले चला पड़ी गल, ओ सेंकी रे मोबिले चले। अरे तू ही चलोगा, 15 दिन तक नहाए करो अभी। हमारे
कल्चर में औरत की हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ सबसे पहले है। कोई हमारी औरत को गलती से भी हाथ लगा ले तो हम इसका बदला जरूर लेते हैं। मर्दों का औरत की हिफाजत का क्या है तरीका, देखो ना। मौसम बड़ा अच्छा है। अच्छा है पर गर्मी बहुत है। एक शेख रोज किचन में जाता और चीनी के डब्बा खोल कर देखता।ลองโออิชิสลิม4600क्यों? डॉक्टर ने कहा था शुगर रोज चेक किया करो। वो मैंने देखा नहीं। आंखें किस लिए हैं? वो सॉरी, बस हो गया। वो सॉरी बस हो गया। ये ज्यादती है, तुमने जानबूझकर किया। हम अपनी औरत की बेइज्जती का बदला लेना जानते हैं। तो ये है तो फिर हमारा बदला देखो। हमारी औरत पर तशद्दुद, हम बदला लेंगे। हमारे देहातों में यही है अपनी खवातीन की बेइज्जती का बदला लेने का तरीका। और बात यहाँ तक पहुँचती है। हाथ को चोट लग गई पर तुम्हारा बदला ले लिया मैंने। ने मेरी बीवी को हाथ मारा।